اعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم كجسد واحد او كما قال عليه الصلاه والسلام. صدق الله العظيم. محترم معزز ذمہ دار احباب اور تاجر حضرات، آج یہ منظر دیکھ کر بہت ہی خوشی ہو رہی ہے، مسرت ہے کہ ماشاء اللہ سلک یا ریشم کاروبار کرنے والے احباب آج کچھ سوچ لے کر، فکر لے کر، اپنے صفوں میں اتحاد پیدا کر کر اس کے سدھار کے لیے اور اس کو آگے بڑھانے کے لیے اور ہماری معیشت کو مضبوط کرنے کے لیے جو کچھ مختلف پہلوؤں کے ذریعے سوچا جا سکتا ہے یا بہتری لائی جا سکتی ہے، بڑے ذمہ داروں کی نگرانی میں جو صلاحیت رکھتے ہیں، تجربہ رکھتے ہیں، جنہوں نے اپنی زندگی کا بیشتر حصہ اس مارکیٹ اور ریشم کے کاروبار میں اور اس کی پیچیدگیاں، اس کے جو کچھ نزاکتیں ہوتی ہیں وہ اپنا وہ ہنر رکھتے ہیں، تجربہ رکھتے ہیں، ماشاءاللہ یہ سوچ لے کر بیٹھے ہوئے ہیں جیسا کہ حاجی صاحب فرما رہے تھے، ہمارے صفوں میں اتحاد پیدا ہو، ایک دلی پیدا ہو، ہم متحد ہو کر جو کچھ ہم کاروبار کرتے ہیں ریشم کا، اس کے بہت سارے شعبے ہیں، پہلوئے ہیں، ہر ایک الگ الگ پہلو سے شعبے سے جڑے ہوئے ہیں، تو ہمارے صفوں میں اگر اتحاد آ جائے دوستوں بزرگوں، یہ اتحاد کی بہت بڑی برکت ہے، اللہ کی جو مدد ہے اور مدد کے جو نصرت کے فیصلے جو ہونے والے ہیں یا ہوتے ہیں وہ جماعت پر ہوتی ہے، تنہا آدمی پر نہیں ہوتی۔ اگر کوئی تنہا ہو جاتا ہے، جماعت سے کٹ جاتا ہے، اپنی منفرد سوچ لے کر کہ میرے سے آگے کوئی نہیں، میرے سے بڑا کوئی نہیں، میں جو چاہے کروں، مجھے یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے، میں اسے کروں چاہے وہ نفع ہو نقصان ہو، تو یہ اس کے اندر خیر نہیں، اکثر و بیشتر مرتبہ ناکامی ہمیں نصیب ہوتی ہے۔ اللہ کی جو مدد ہے وہ جماعت کے ساتھ ہے۔ جو بکری ایک مثال ریوڑ سے یا اپنے بھیڑ سے جڑی ہوئی ہوتی ہے، چلتی ہے، تو وہ محفوظ ہو جاتی ہے، تنہا بکری کو بھیڑیا کھا جاتا ہے۔ تو اسی طریقے سے چاہے کاروبار کی لائن ہو، اپنا دینی مسئلہ ہو یا ملکی مسئلہ ہو، سماجی مسئلہ ہو، کوئی بھی شعبہ ہو، ہر شعبے میں آج اگر ہماری قوم کے اندر کسی بات کی کمی اور کمزوری ہے، جس کمی کا فائدہ، کمزوری کا فائدہ ظالم اور دشمن اٹھا رہے ہیں، تو وہ ہمارا آپس کی نااتفاقیاں، آپس کی دوریاں، آپس کی نفرتیں، آپس کی عداوتیں ہیں، جن سے اللہ تعالیٰ راضی کبھی نہیں ہوتے، اللہ کی لعنت برستی ہے، اللہ کی کوئی مدد نہیں ہوتی ہے۔ قرآن کی آیت جس کو میں نے پڑھا ہے، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اے ایمان والو تم سب اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، یعنی اللہ کی رسی سے مراد اللہ کی کتاب، اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے تھام لو۔ دین کے اعتبار سے کوئی بھی مسئلہ یا دنیا کے اعتبار سے کوئی بھی مسئلہ ہو، متحد بن کر اس مسئلے کا، اس چیلنج کا مقابلہ کرو، سامنا کرو، پوری حکمت کے ساتھ، حکمت عملی کے ساتھ، سوچ اور فکروں کے ساتھ، مشوروں کے ساتھ، مستقبل اور آئندہ آنے والے چیلنجز اور حالات کو سامنے رکھ کر کوئی بھی قدم اٹھاؤ۔ ولا تفرقوا، آپس میں اختلاف نہ کرو، ورنہ تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، تمہاری طاقت ٹوٹ جائے گی اور تمہاری کوئی پہچان نہیں رہے گی اور یہ دنیا تمہارے نام و نشان کو مٹھا کر رکھ دے گی۔ جس طرح رسی اللہ تعالیٰ نے یہاں پر یہ سمجھانا کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں قرآن کو رسی سے تشبیہ دیا ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، یعنی اللہ چاہتے تو واعتصموا بکتاب اللہ، ڈائریکٹ اللہ کی کتاب کا تذکرہ کرتے کہ میری کتاب کو مضبوطی سے تھام لو۔ اللہ نے کتنی اچھی مثال دی اس آیت کے اندر، اس کلمے کے اندر، کہ رسی، قرآن کو رسی سے مراد لیا اللہ نے۔ یہ سمجھانا چاہا جب اتحاد کی دعوت اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں، متفق ہونے کی دعوت
अल्लाह ताला दे रहे हैं तो रस्सी पर अल्लाह ने मिसाल दिया। आप जानते हैं रस्सी अगर तन्हा पनकड़ियां उसकी होती हैं जो तागे की शक्ल में होती हैं, उसको तन्हा तन्हा कर दिया जाए, रस्सी की कोई ताकत नहीं। छोटा बच्चा तोड़ सकता है, तोड़ देता है पंखड़ी को। अगर वही वो ताके तागे की हैसियत रखने वाली वो पंखड़ियां एक दूसरे से जुड़ती हैं, एक दूसरे से मिलती हैं, मिलती मिलती जब एक रस्सी बनती है, उस रस्सी को कोई आसानी से तोड़ नहीं सकता है। तो अल्लाह ताला इत्तेहाद की मिसाल रस्सी से दे रहे हैं, और मुत्तफिक होने की बात कुरान के अंदर जगह जगह अल्लाह ने बयान फरमाया। और इख्तलाफ ना करो, हो सकता है हर एक की सोच में ऊंच नीच हो सकता है, हर एक की सोच अलग अलग हो सकती है, लेकिन मशवरे में खैर है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम अल्लाह की तरफ से वही आप पर नाजिल होती हुई है, कुरान को नाजिल किया गया, आपके सदके में दुनिया को अल्लाह ने बनाया। तो अल्लाह के रसूल इमामुल अंबिया खातमुल अंबिया इतने बड़े नबियों के सरदार जिनके सदके में अल्लाह ने जमीन आसमान को बनाया, कायनात को बनाया, जब भी कोई अम्र पेश आता, मसला पेश आता, अपने सहाबा से बैठकर मशवरा किया करते थे। चाहते तो मैं पैगंबर हूं, मैं नबी हूं, या आम मुसलमान है, इनसे क्या मशवरा लेना, मैं उनसे ज्यादा इल्म रखने वाला हूँ, कहीं कहीं मुझे हासिल है। अल्लाह ताला वही के जरिए मुझे इत्तला करते हैं, फरिश्ते मेरे पास आते हैं, कुरान की आयतें नाजिल होती हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल की ये तालीम नहीं, अल्लाह के रसूल की ये सुन्नत नहीं। मशवरे में खैर इसीलिए कहते हैं कि हमारे नबी मशवरा किया करते थे सहाबा से। तो कोई भी काम हो, कोई भी, चाहे दुनिया का, चाहे दीन का, कोई भी सोसाइटी हो, जमात हो, तंजीम हो, कमेटी हो, पूरे मुखलसाना तौर पर हमें मशवरा करना चाहिए। और वो जो तजर्बा रखते हैं, अगर कोई वो राय को पेश करते हैं, उसके ऊपर गौर व फिक्र करना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि मेरी ही चलना, मैं जो बोला वो छोना, इसमें अल्लाह की मदद नहीं होती। तो मेरे दोस्तों बड़ी खुशी हुई आज कोलार सिल्क रीलर्स का ये जो मीटिंग और जो बैठक हुई, अब्दुल कय्यूम भाई साहब ने मुझे इत्तला भी किया कि ऐसा प्रोग्राम हो रहा है, उसमें आप दुआ करना है। तो शायद ऐसा बहुत कम ऐसे प्रोग्रामों में जाने का हमें मौका मिला, कभी देखने को नहीं आया कोई भी तंजीम वाले या कोई भी कारीगर या अपने शोबे के लोग इस तरीके से बैठकर अपने शोबे में इत्तेहाद पैदा करने के लिए, अपने लोगों की मईशत को मजबूत करने के लिए, या जो काम या जो बिजनेस कारोबार हम करते हैं उसके अंदर क्या कमियां हैं, खामियां हैं, क्यों हम पीछे हो गए, नुकसान में पड़ गए, इन चीज़ों को गौर कर कर सबको लेकर बैठने का शायद मैं ये मेरे तजुर्बे के अतबार से पहली बार देख रहा हूँ। अल्लाह ताला इसको कबूल करे। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, मईशत का मजबूत होना भी जरूरी, दीन के कामों में अगर मदद मिलती है उसी वक्त हम पूरे दिल खोलकर दीन की खिदमत कर सकते हैं, जान माल लगा सकते हैं, जबकि हमारी मईशत मजबूत हो, हमारा कारोबार, हमारा बिजनेस हलाल कारोबार जो कहते हैं वो हमारा मजबूत होना चाहिए। जो कारोबारी ईमानदारी के साथ, सच्चाई के साथ अपने हुनर को करता है, कारोबार को अंजाम देता है, मेरे दोस्तों उसका मकाम बताया, अंबिया के साथ उसका हशर होने वाला है, शोहदा के साथ, साहबा के साथ। और जो मेहनत मजदूरी कर कर किसी को धोखा ना दे, किसी का मन ना हड़पे, झूठ ना बोले, भाई खून पसीना बहाकर पैसे को जो कमाता है उसके बारे में अल्लाह के रसूल ने बयान फरमाया, हादिही यदुन ला यमस्सुहुन नार, वो ये वो हाथ है जिन हाथों से मेहनत कर कर कमाता है तो इस हाथों को जहन्नम की आग छू नहीं सकती। बड़ी फजीलतें हैं। एक जमाने में अरब से जो ताजिर आए इस मुल्क के अंदर, कोई चार महीने साल या जिंदगी लेकर नहीं आए कि हम दीन की मेहनत करेंगे, दीन की दावत को आम करेंगे, कुरान को सिखाएंगे, नहीं, तिजारत के गर्ज से आए। चूंकि वो तिजारत नबी अलैहि सलाम की तिजारत थी, सुन्नत की तिजारत थी, सच्चाई थी, हया थी, ईमानदारी थी, हमदर्दी थी लोगों की, तो सुन्नत तरीके से वो अपने तिजारत को क्या करते थे, तो उनके तिजारतों को देखकर, उनके पाकीज़ा मामलात को देखकर, उनके सच्चाई को देखकर, उनके दिन रात के आमाल को देखकर इस हिंदुस्तान के अंदर धीरे धीरे इस्लाम फैलता चला गया। आज हम देख रहे हैं इस हिंदुस्तान में, अगर दूसरी बड़ी मैं आबादी कह सकता हूँ,
तो वो हमारी मुस्लिम आबादी है। तो ये सब तिजारत भी एक जरिया है आखिरत को बनाने का, इस्लाम को मुतारफ कराने का। अब उसके लिए सबसे पहली बात, हमारे सबसे पहली बात हमारे अंदर इत्तेहाद होना, हमारे दिलों में मोहब्बत और जोड़ होना, हमारे ताल्लुकात अच्छे होना, हम ये सोचना कि हमारा भाई आगे बढ़े। अगर कोई नुकसान में है तो अल्लाह ने हमें समझ दिया है, उसका तजर्बा दिया है, उस नुकसान की भरपाई के तौर तरीके हमें मालूम है, मुखलिसाना तौर पर उसे राय मशवरों से नवाजना है कि मेरा भाई आगे बढ़े, नुकसान में है, परेशान है। हदीस पाक का वो अल्फाज है कि जो दूसरों की फिक्र करता है अल्लाह उसकी फिक्र में लग जाते हैं। हम दूसरों की ख्याल करें, अल्लाह ताला हमारा इंतजाम करते हैं। हम दूसरे के घरों को आबाद करें, अल्लाह ताला हमारे घरों को आबाद करेंगे। हम दूसरों की खैर खाई करेंगे, अल्लाह ताला हमारे साथ खैर खाई का मामला करेंगे। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, वक्त शायद बहुत हो चुका है, बस इत्तेहाद बहुत जरूरी है अपने कारोबार में। कोलार के एतबार से, जिले कोलार के एतबार से ये कारोबार जो रेशम का कारोबार है, बहुत कदीम कारोबार, पुराना कारोबार और बहुत आला पैमाने पर हमने, आप लोगों ने किया है इस कारोबार को। हमारे से पहले जो बड़े गुजरे हैं उन्होंने किया है। अब कारोबार में बहुत सारे मौजूदा हालात के एतबार से, हुकूमतों के एतबार से, जितने ऐसे बड़े बड़े कारोबार हैं, बहुत सारे वजूहात हैं, नेशनल इंटरनेशनल अलग अलग बैन अलाक़वामी तौर पर या मुल्क सतह पर। लेकिन उसमें एक वजह यह भी है कि जालिम ये चाहते हैं कि किसी भी तरीके से मुसलमानों की मईशत या उनके जो बड़े बड़े कारोबारी हैं या कारोबार हैं वो ख़त्म हो जाए। इस बात की कोशिश वो करते आ रहे हैं, कर रहे हैं, कामयाब भी हैं, और भी वजूहात हो सकते हैं। ये सारे जो मसाइल पेश आने वाले हैं इनका मुकाबला या इनके नुकसान से अगर हम बचना चाहते हैं, हमारा सोसाइटी, हमारा माशरा या हमारा कारोबार, इसके अंदर कोई भी आंच ना आए, कोई भी रुकावटें ना आए। अगर आने वाली है तो उसका कैसे हम मुकाबला करें या उसको दूर कैसा करें? अगर यह हो सकता है तो सिर्फ इत्तेहाद की ताकत से हो सकता है, तना कुछ नहीं हो सकता। बड़े हालात आ जाए, एक आदमी क्या कर सकता है, दो आदमी क्या कर सकते हैं। अगर एक जमात होगी, आपस में दिल साफ होंगे, एक दूसरे के खैर ख्वाह बनेंगे, मुत्तहिद रहेंगे, मेरे दोस्तों बुजुर्गों, एक चूंटी की आप मिसाल ले लें, एक चूंटी तनहा कुछ नहीं करती, उनका बड़ा मुनज्जम, आप कभी गौर करें उनके बिल और उनके जो सुराख में जहां वो बसर जिंदगी करते हैं और कोई चीज को अपने खुराक को लाना चाहते हैं तो तनहा चूंटी से कुछ नहीं होता, उनकी टीम होती है और अपने से बड़े जसामत या बड़ी चीज को, गिजा को, वो पूरी टीम मिलकर बड़े मुनज्जम तरीके से उस जगह से उठाकर अपने घरों तक पहुंचाते हैं। तन्हा चुनती नहीं करती, उनकी जमात होती है, उनके आपस में इत्तेहाद होता है, आपस में एक दूसरे की खैर खाई होती है, वो उस काम को अंजाम देते हैं और अपने काम में और अपने उन चीजों में कामयाबी हासिल करते हैं। तो हमें भी इन चीजों से, मिसालों से इबरत हासिल करना चाहिए। जो इस फील्ड में तजर्बा रखते हैं, अपनी जिंदगी इसके अंदर गुजारे हैं, कहाँ कौन सी कमजोरी पाई जा रही है, कहाँ कौन सा नुकसान होने वाला है, मशवरे कर बैठक कर दूर कैसा किया जाए। अब हमारे बाद हमारे बच्चे, हमारी नस्लें, हमारी पीढ़ियां आने वाली हैं, उनके लिए एक राह, एक तरीका, एक रास्ता हमें छोड़कर जाना है। आपस के इख्तलाफात को खत्म करें, प्यार मोहब्बत पैदा करें, जोड़ पैदा करें। बस मुझे मालूम भी नहीं था कि तकदीर करना है, बस दुआ की दरख्वास्त की गई थी, बस बुजुर्गों की तवज्जोहात की बरकत से कुछ बातें अल्लाह ने डाली तो मैं बयान किया। अल्लाह ताला इसे मुफीद बनाए और अल्लाह ताला हम सब के आपस में इत्तेहाद और इत्तेफाक पैदा फरमाए। जो कुछ तिजारत है, कारोबार हमारा, जो मार्केट का जो भी उस लाइन से मसाइल है, उन मसाइल को दूर हो और सारे मसाइल का सामना करते हुए, हालात का मुकाबला करते हुए हम अपने सफर को जारी रखें, सारी रखें। आमीन। वाखिर दावाना अलहमदुलिल्लाह।